अब हम ढोकले के बैटर में इनो डालेंगे। तो इसकी जगह आप चाहें तो बेकिंग सोडा का भी यूज़ कर सकते हैं, पर दोनों के यूज़ में थोड़ा सा फ़र्क होता है। बेकिंग सोडा अगर आप डालते हैं तो आपको बैटर को थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए छोड़ना होगा। वहीं पे इनो जो है वो क्विक रिएक्शन देता है, एसिड और बेस का इसमें रिएक्शन बहुत जल्दी होता है। तो इनो डालने के बाद आपको बैटर को थोड़ी देर भी नहीं छोड़ना है, फटाफट आपको उसको स्टीमिंग के लिए रख देना है। अगर छोड़ देंगे तो आपका ढोकला सॉफ्ट और फ्लफी होने की जगह सख्त हो जाएगा। तो छोटी सी टिप्स को ध्यान में रखिए।